हेलो गाइस, मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ गेमिंग कीबोर्ड और माउस अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे और किस प्रकार के गेमिंग कीबोर्ड माउस आपको लेने चाहिए उसके लिए मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और भाई कमाल के जो गेमिंग कीबोर्ड हैं और माउस हैं अपने पास, आप ले सकते हैं हमारे स्टोर पर जाके। कोई भी गेमिंग कीबोर्ड माउस लेना चाह रहे हैं, गेमिंग पीसी तैयार करवाना चाहते हैं या फर्दर इंक्वायरी आपको चाहिए तो हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पे जाएं, उससे आपको इंक्वायरी मिल जाएगी। तो चलिए हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं, यूज़ किस प्रकार से करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, प्रवीण ढांडा, आप देख रहे हैं 1 मिनट सॉल्यूशन। दोस्तों ये मेरे पास रेड गियर का कीबोर्ड है, माउस मेरे पास जेब्रोनिक्स का है। मैं आपको दिखाता हूँ पहले तो माउस। ये माउस अपना आप देख रहे हैं, सिंपल सा माउस है, ज़्यादा हैवी गेमिंग के लिए नहीं है। इसमें साइड में 2 बटन लगे होते हैं अप डाउन के लिए, ऊपर बटन है DPI के लिए, ये स्क्रॉल बटन है, लेफ़्ट राइट बटन है और काफ़ी हैवी माउस है जिसको आप आसानी से यूज़ भी कर पाएंगे। और इसकी प्राइस रेट की बात करते हैं तो सिर्फ हमें 400 साढ़े 400 के करीबन ये मिल जाता है, ज़्यादा महंगा नहीं है। मैं आपको सस्ते से सस्ते बजट का जो है वो आपको दिखा रहा हूँ इस प्रकार से। तो ये है नॉर्मल सा माउस, आप इसे ले सकते हैं 400 साढ़े 400 रुपये अपने स्टोर से मिल जाएगा। स्टोर का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जाके परचेज करें। मैं इसको रखता हूँ साइड में। और दोस्तों ये है अपने पास रेड गियर का कीबोर्ड, इसको निकालता हूँ बॉक्स के अंदर से, दिखाते हैं आपको किस प्रकार का कीबोर्ड है। ये देखिए, ये निकल चुका है रेड गियर का कीबोर्ड। लाइटिंग कीबोर्ड है, फुल हैवी है और लो बजट में। दोस्तों आप देख सकते हैं बिल्कुल हैवी कीबोर्ड है, काफ़ी अच्छी की फिनिशिंग दी गई है, टाइपिंग के लिए भी अच्छा है बट गेमिंग के लिए है। और इसके बजट की बात करें तो ज़्यादा महंगा नहीं है, सस्ता ही है। ये मिलेगा हमें 800-900 रुपये में कीबोर्ड मिल जाएगा। इसके साथ हमें माउस भी मिलेगा 900 रुपये के अंदर, बट इसके साथ मेरे पास माउस नहीं है, फिर आपको दिखाएंगे कभी। ये नॉर्मल सा कीबोर्ड, इसको मैं लगा के चेक करवाता हूँ आपके बार। तो इस प्रकार से हमने कीबोर्ड को लगा लिया है। अभी इसमें कोई लाइटिंग ऑन नहीं है, बस जैसे प्रेस करते हैं इसमें सभी में लाइटिंग आ जाएगी। ग्रीन, रेड और येलो का कॉम्बिनेशन इसमें काफ़ी मज़ेदार है, देखने को मिल जाता है। रेड गियर कंपनी भी काफ़ी अच्छी है, जो कीबोर्ड, माउस, हेडफोन और जो PC कैबिनेट है वो बिल्ड करती है। तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, आप कोई भी कीबोर्ड माउस परचेज करना चाहें। इसकी लुकिंग आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से। ये आपको मिलने वाला है 950 रुपये में। शानदार कीबोर्ड है। लाइटिंग ऑन ऑफ इस बटन से आप कर सकते हैं। अगर इसके बारे में आपको और अधिक जानना है तो अपनी वेबसाइट है, उस पर जाके आप चेक कर सकते हैं pybay.in पे। फिलहाल मैं आपको करीब से दिखा रहा हूँ कि कीबोर्ड किस प्रकार से है। आप लाइटिंग देख सकते हैं, बिल्कुल पूरे कीबोर्ड में लाइटिंग है। इसी प्रकार जो माउस है, हम जेब्रोनिक्स वाले माउस को भी लगा के दिखाते हैं आपको, उसमें किस प्रकार की लाइटिंग है। ये देखिए, माउस भी हमने लगा दिया है, जो जेब्रोनिक्स का है, ब्लिंक कर रहा है, बिल्कुल अच्छे से चल रहा है, आप देख सकते हैं इसको। तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, अनबॉक्सिंग हमने कर दी है। कैसी लगी आपको वीडियो को कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।